हेलो, हाय, नमस्ते। क्या हाल चाल मेरे दोस्तों। आज हमने अमेज़ॉन से कुछ मंगवाया है। देखिए, आज इसको हम खोलते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। क्या लगता है आपको? देखें, कम ऑन। हे गाइस, ये है मानो कंपनी। नाम अजीब सा है इसका। तो ये माइक है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए। तो चलिए देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा है। लेट्स डू इट। ये मैंने माइक लगा लिया है और देखते हैं इसका नॉइज़ कैंसिलेशन कैसा है। काफ़ी बढ़िया है और आवाज़ में काफ़ी दम और क्लियरिटी बहुत अच्छी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, कमेंट कीजिए और हाँ, लाइक करना ना भूलें। और प्रोडक्ट का लिंक मेरे बायो सेक्शन में मिल जाएगा, आपको जाइए और ख़रीदिए। काफ़ी महंगा भी नहीं है, मुश्किल से 400 रुपये का है।